अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम टू माय चैनल एसएम कुकिंग सीक्रेट। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, खुश और आबाद होंगे। आज हम बनाने जा रहे हैं बड़ी ही इंटरेस्टिंग और मज़े की रेसिपी। बनाना बेहद ही आसान है, बाज़ार से परचेज़ करने के बजाय आज हम आपको घर में ही इसको एक कप के करीब यहाँ पर मैंने 1 कप के करीब चिकन लिया है और साथ ही हड्डी वाला चिकन आपने लेना है, सिर्फ़ और सिर्फ बोनलेस नहीं लेना। ठीक हो गया। यहाँ पर मैंने क्या किया है कि कढ़ाई हमने फुल पानी वाली भर कर लीजिएगा और ये चिकन हमने इसमें शामिल कर देना है। और रेसिपी को प्लीज़ पूरा वॉच करें, स्टेप बाय स्टेप हर चीज़ को देखें। इंशाल्लाह ताला आपकी रेसिपी ये बेहद अच्छी बनेगी। बाहर से लेने की बजाय आप इसको घर में ही इंशाल्लाह ताला बनाएंगे। यहाँ पर 3 अदद टमाटर लिए हैं। हरा धनिया आपने डंडियों के साथ ही लीजिएगा। 1 आलू आपने इसी तरह से रफली कट कर लेना है। हाफ मैंने प्याज ली थी। 1 से 2 अदद आपने गाजर लेनी है। हरी मिर्चें ले लीजिएगा 7 से 8 अदद। यहाँ पर आपने लहसुन लेना है और बंद गोभी आप इसमें शामिल कर दीजिएगा। शिमला मिर्च भी आप शामिल कर सकते हैं। अगर आपके बच्चों को इनमें से कोई सब्ज़ी पसंद ना हो तो उसको आप स्किप कर दें। यहाँ पर मैंने दालचीनी ली है, लौंग लिया है, काली मिर्च ली है, ज़ीरा लिया है और तेज़पात लिया है और हल्दी, नमक, लाल मिर्चों का पाउडर हस्बे ज़रूरत। ठीक है, इन तमाम की तमाम चीज़ों को आपने अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और आपने इसको कवर करना है 2 से 3 घंटों के लिए। आपने इसको इसी तरह से स्लो फ्लेम पे रखना है और भून जाना है। यहाँ पर आप इसकी लुक चेक कर सकते हैं, बॉइलिंग आना शुरू हो चुकी है। यहाँ पर 1 घंटा गुजर चुका है, अभी भी इसमें आप देख सकते हैं अच्छी तरह से जो वेजिटेबल्स है कुक नहीं हुई। यहाँ पर 2 घंटे गुजर चुके हैं। अब यहाँ पर हम चेक करेंगे, अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर जो हमारे अच्छी तरह से सब्जियां हैं वो कुक हो चुकी हैं। ठीक है, इसी तरह से इंशाल्लाह ताला आप रेसिपी को ट्राई करेंगे, आपको ये रेसिपी बेहद पसंद आएगी। आपने वेजिटेबल्स को सेपरेट कर लेना है, चिकन को सेपरेट कर लेना है और उसका जो स्टॉक है उसको सेपरेट कर लीजिएगा। जैसे ही रूम टेम्परेचर पे ठंडा हो, यहाँ पर मैंने जो चिकन था उसको भी ग्राइंड कर लिया। ये जो यखनी है वो रूम टेम्परेचर के मुताबिक ठंडी हो चुकी है। वेजिटेबल्स को भी हमने अच्छा सा फाइन ग्राइंड कर लिया है। ठीक है, यहाँ पर कढ़ाई में आपने 2 टेबलस्पून भरकर ऑयल का शामिल करना है और जो सब्ज़ियाँ हमने ग्राइंड की थी अब हम इसकी ज़बरदस्त सी भुनाई करेंगे, उसको हम शामिल कर देंगे और साथ ही साथ इसी में ही जो चिकन हमने ग्राइंड किया था वो भी शामिल हो जाएगा और इसी के साथ जो स्टॉक था वो भी आपने इसी तरह से शामिल कर देना है और इसको अच्छी तरह से आपने कुक करना है। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली नई रेसिपी आप तक सबसे पहले पहुंचे। अब यहाँ पर आपने दोबारा से इसमें काली मिर्च, नमक, हल्दी और लाल मिर्चों का पाउडर तमाम की तमाम चीज़ें हस्बे ज़रूरत शामिल कीजिएगा, क्योंकि हमने पहले भी इसमें थोड़ी थोड़ी सी क्वांटिटी शामिल की थी और आपने उनको चेक कर लेना है। अगर कोई भी मसाले जो पहले शामिल किए हैं अगर वो आपके फ़ाइन पूरे हैं तो फिर आप इसमें से कोई भी मसाले को ऐड मत कीजिएगा। अगर कम हो तो ज़रूर शामिल कीजिएगा। इंशाल्लाह ताला जब ये आप ज़बरदस्त से चिकन क्यूब्स घर में रेडी करेंगे तो आपके जो बच्चे हैं या बड़े हैं जो सब्ज़ी नहीं पसंद करते, दालें पसंद नहीं करते, इंशाल्लाह ताला वो भी बेहद शौक़ से हर चीज़ को खुशी से खाएंगे। यहाँ पर हमने लिया है 2 टेबलस्पून भरकर कॉर्नफ्लोर, 4 टेबलस्पून इसमें मैंने पानी शामिल किया है और इसमें हम क्या करेंगे कि इसको शामिल करेंगे थोड़ा थोड़ा करके। आप पहले हाफ़ शामिल कर दीजिएगा, फिर जो हाफ़ है उसको शामिल करके मज़ीद 15 से 20 मिनट आपने इसको कुक करना है ताकि इसका कच्चापन भी दूर हो जाए और जो हमारे ज़बरदस्त से जो चिकन क्यूब हैं वो घर में बनकर रेडी हों। बाहर तो अगर आप 1 क्यूब भी लेने जाते हैं तो वो काफ़ी महंगा मिलता है, तो क्यों ना आप घर में ये देख सकते हैं कितनी थोड़ी सब्जियों से, कितने थोड़े चिकन से हमने ढेर सारे कनौर क्यूब बनाकर रेडी करेंगे। और इसमें आपने ना ही कोई एसेंस शामिल किया है, ना ही तो कोई मैंने केमिकल शामिल किया है।
इसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो बच्चों और बड़ों के लिए मुज़र सेहत हो। तमाम की तमाम चीज़ें हेल्दी फूड्स हैं और ज़रूर ट्राई कीजिएगा। कोई भी आपके पास यहाँ पर मोल्ड हो, जिस तरह मेरे पास ये था मोल्ड, इसी में हम इसको ज़बरदस्त सा क्यूब फॉर्म देंगे और यहाँ पर एक एयर टाइट बोल मैं लूँगी और इसमें दूसरा हम तमाम का तमाम इसमें शामिल करेंगे और आप देखेंगे इंशाल्लाह ताला ढेर सारे हमारे चिकन के क्यूब बनकर रेडी होंगे। सेम यही प्रोसेस आप मटन के साथ, बीफ के साथ, इवन कि आप सिंपल वेजिटेरियन हैं तो वेजिटेबल्स के साथ भी यही प्रोसेस कर सकते हैं। घर में जब भी आप सूप बनाएं, सिंपल यखनी बनाएं या आप कोई चाइनीज़ बनाएं, दालें बनाएं, सब्जियां बनाएं, कोई भी ऐसी चीज़ बनाएं जिसमें आपने थोड़ा सा फ्लेवर देना चाहें कनौर क्यूब का, चिकन क्यूब का, ज़रूर इस मेरी रेसिपी को ट्राई करें, बना के रखें। इंशाल्लाह ताला 3 से 4 माह तक आपने इसको फ्रीज़ करना है और ये बिल्कुल ख़राब नहीं होते। एक दफ़ा बना के रखें और आराम पूरे महीने का करें। जब भी आप इस्तेमाल करें इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मुझे, मेरे बच्चों को, हमारे घर वालों को ज़रूर दुआओं में शामिल कीजिएगा। इंशाल्लाह ताला ये जो रेसिपी है आपको बेहद पसंद आएगी। आपने क्या करना है कि रैपिंग बैग की मदद से इसी तरह से इसको पुश करना है ऊपर से, ताकि इसमें कोई एयर वगैरह ना जाए और आपने इसको कवर करना है और पूरी ओवरनाइट के लिए इसको आपने फ्रीज़ कर देना है। अगर ओवरनाइट नहीं कर सकते तो 8 घंटों के लिए तो मैक्सिमम आपने इसको ज़रूर फ्रीज़ करना है। ठीक है, अब हम इसको क्या करेंगे, दोनों के दोनों जो हमारे मोल्ड हैं उनको हमने इसी तरह से एयर टाइट पैक किया है और इसको मैं ओवरनाइट के लिए छोड़ दूंगी। यहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह ओवरनाइट गुज़र चुका है। आप इसके लुक चेक कर सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह आप यकीन जाने ज़बरदस्त से हमारे चिकन क्यूब बनकर रेडी हो चुके हैं। और यहाँ पर मैं आपको यहाँ पर जो हमने दूसरा ज़बरदस्त सा एयर टाइट बॉक्स रेडी किया था वो भी हमारा रेडी है। हम दोनों को डिश आउट करेंगे और यहाँ पर मैं आपको इसका जो बताऊंगी कि आपने इसको किस तरह से पैक करना है और इसको कैसे स्टोर करना है, वो भी मैं तरीका बताऊंगी कि कैसे आपने इसको स्टोर करना है। ठीक है, यहाँ पर आप इसकी लुक चेक कर सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह ज़बरदस्त से हमारे जो चिकन क्यूब्स हैं वो बनकर रेडी हैं। यहाँ पर अब हम क्या करेंगे, जो एयर टाइट बॉल वाला हमने रेडी किया था उसकी भी हम कटिंग कर देंगे। जिस तरह की भी आपको रफली कटिंग करें, जो भी आपको क्यूब्स फॉर्म में पसंद हो, स्ट्रिप वाइज पसंद हो, जैसे भी पसंद हो आपने इसकी कटिंग करनी है और इसको स्टोर कर लेना है। रेसिपी को प्लीज़ पूरा वॉच करें। इंशाल्लाह ताला मेरे से भी अच्छे आपके जो ये चिकन क्यूब्स हैं बन के रेडी होंगे। यहाँ पर आप तमाम की तमाम जो चिकन क्यूब्स हैं उनकी लुक चेक कर सकते हैं कि ये कितने ज़बरदस्त बनकर हमारे रेडी हुए हैं। आप इनकी लुक भी चेक कर सकते हैं और आप अंदाज़ा भी लगा सकते हैं कि ये बिल्कुल एक्यूरेट बनकर रेडी हुए हैं। ट्राई कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा कि ये जो आज की ज़बरदस्त सी रेसिपी थी चिकन क्यूब की, बिल्कुल सिंपली तरीके से बनाई गई है, आपको ये रेसिपी हमारी कैसी लगी। यहाँ पर मैं क्या करूँगी कि तमाम के तमाम जो क्यूब हैं एक ही हम ज़बरदस्त सा इसको करेंगे डिश आउट और मैं आपको बताऊंगी कि आपने इसको किस तरह से स्टोर करना है। और इंशाल्लाह ताला जब आप एक दफ़ा बनाएंगे इसको 3 से 4 माह के लिए आप अच्छा सा स्टोर कर सकते हैं। आपने इसको फ्रिज की जगह फ्रीज़र में रखिएगा ताकि ये आपके ज़बरदस्त से जो चिकन क्यूब हैं वो बन के जो रेडी हुए हैं अच्छे से स्टोर रहें। और आप यकीन जानें कि जब आप किसी भी दाल में या चाइनीज़ या किसी में भी आप इसको जब डालेंगे तो इसका टेस्ट और खुशबू बाज़ार से भी कहीं गुना अच्छा बनकर रेडी होगा इंशाल्लाह। अब यहाँ पर मैं क्या करूँगी, हम इसको करेंगे ज़बरदस्त सा स्टोर करने का तरीका बताएंगे। इसी तरह से आपने क्या करना है, ज़िपर लॉक बैग लेना है, एक एक क्यूब पकड़ के ज़बरदस्त सा आपने इसको सेट करना है और फिर उसके बाद आप इसी तरह से सेम यही प्रोसेस आपने क्या करना है, एयर टाइट बॉल में भी आप इसको भर कर फ्रीज़ कर सकते हैं। ट्राई कीजिएगा, आज की रेसिपी इंशाल्लाह ताला आपको बेहद पसंद आने वाली है। इसी तरह से
आप ट्राई करें, कमेंट बॉक्स में अपनी राय का ज़रूर इज़हार करें। जब आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है मुझे बेहद खुशी होती है। खुश रहें, खुश रखिएगा, दुआओं में शामिल कीजिएगा। इंशाल्लाह ताला इसी तरह से मिलेंगे नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।